हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पापोसी टेक न्यूज़। तो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं ओप्पो A3X 5G फ़ोन के बारे में। तो देन दोस्तों, आज का टॉपिक होने वाला है साउंड प्रॉब्लम के बारे में। देन दोस्तों, हमें रिंगटोन का या फिर हमें साउंड प्राप्त नहीं हो पाता, इनकमिंग कॉल आता है देन साउंड नहीं आता, यह सभी प्रॉब्लम रहती है। तो साउंड प्रॉब्लम को आप सॉर्ट आउट कैसे करेंगे, तो आज की वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो पे नहीं रहिएगा, और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, हमें सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ साउंड इन वाइब्रेशन वाला ऑप्शन होता है, इसे टैप कर देना है। टैप करने के बाद दोस्तों, जैसे कि आपका यहाँ जैसे आपका रिंगटोन साउंड रहता है, नोटिफिकेशन साउंड रहता है, अलार्म साउंड रहता है, तो देन इसे आपको फुल कर देना। अगर यहाँ कम है तो आपको साउंड नहीं आ पाएगा। देन दोस्तों, इसके बाद भी अगर आपको साउंड नहीं आ पा रहा है तो आपको एक बढ़िया सी ट्रिक बताएंगे जिससे कि आपका ये साउंड वाला प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। जैसे कि आपको अगर साउंड नहीं आ रहा है तो देन आप अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑन एंड स्विच ऑफ कर दीजिए। स्विच ऑफ कर दीजिए। स्विच ऑफ करने के बाद आपके फ़ोन का 100% गारंटी है, क्योंकि यह प्रॉब्लम कभी कभी हमें भी आती है। तो देन दोस्तों, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। तो दोस्तों, यह था आज का टॉपिक। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।